Paris. Oh, hang. Azadi. Das Freilands. Wie ein Ratschnitzer. Ab. Und guck dem Heim, die Rastkappe legt das dann mehr auf. پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں میں اسد اللہ خان ہوں پاکستان پیپلز پارٹی نے کراچی میں آج اپنی طاقت کا مظاہرہ کیا ہے بلاول بھٹو نے ایک ریلی کی قیادت کی اور مختلف جگہوں پر انہوں نے خطاب کیا ریلی سے اور جو گفتگو انہوں نے کی اس میں خاص طور پر اپنے سیاسی جو مخالفین ہیں بلا تفریق تمام پولیٹیکل بڑی پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کو تنقید کا نشانہ بنایا عمران خان صاحب کو بھی یعنی پاکستان تحریک انصاف کو بغیر نام لیے ایم کیو ایم کو بھی تنقید کا نشانہ بنایا اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے جو حکومت ہے اس کو بھی تنقید کا نشانہ بنایا اور کہا کہ لوگ اس وقت بری حالت میں ہیں تخت لاہور سے آزادی کی انہوں نے بات کی پاکستان پیپلز پارٹی جب کراچی میں یہ ریلی نکال رہی ہے تو مختلف لوگ یہ سوال اٹھا رہے ہیں کہ سندھ میں خود پیپلز پارٹی کی کارکردگی کیا رہی ہے جب آپ تنقید کرتے ہیں حکومت وقت پر اور مختلف پولیٹیکل پارٹیز پر تو آپ کو اپنا بھی محاسبہ کرنا چاہیے آپ کو اپنی کارکردگی کا بھی جائزہ لینا چاہیے لاڑکانہ کس حال میں ہے کراچی میں گندگی کے ڈھیر لگے ہیں آپ نے دیہی سندھ کو کیا دیا ہے اربن سندھ کو کیا دیا ہے جہاں پر آپ کی حکومت آپ نے کیا پرفارم کیا ہے تو کیا پیپلز پارٹی اس کا بھی ادراک رکھتی ہے لیاری کے حوالے سے بلاول بھٹو نے کس حد تک انہوں نے کہا کہ جتنا کام ہونا چاہیے تھا وہ نہیں ہوا لیکن بہرحال لیاری میں اپنی جو مقبولیت ان کی کم ہوئی تھی اس کی ذمہ داری بھی انہوں نے ان قوتوں پر ڈال دی جنہوں نے جن کے بارے میں ان کا خیال ہے کہ وہاں پر ایک سازش کے تحت حالات خراب کر کے پیپلز پارٹی کو نقصان پہنچایا گیا اور اب وہ ریوائیول کا وقت ہے یہ تمام چیزیں آج انہوں نے مختلف تقریروں میں ڈسکس کی ہیں آج ہم اس حوالے سے گفتگو کریں گے اور ظاہر ہے پروگرام میں ہم ذرا 30 اکتوبر کو یا جو نئی ڈیٹ پی ٹی آئی کی جانب سے دی جا رہی ہے اس حوالے سے بھی بات کریں گے کہ پاکستان تحریک انصاف کیا کرنے کے لیے جا رہی ہے میرے ساتھ جو مہمان موجود ہیں تعارف میں کرواتا ہوں آفتاب گل صاحب تشریف رکھتے ہیں سینئر تجزیہ کار ہیں بہت شکریہ گل صاحب پروگرام میں شرکت کرنے کے لیے شوکت بسرا صاحب پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما ہمارے ساتھ موجود ہیں بسرا صاحب آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں علی محمد خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہیں علی محمد صاحب آپ کو بھی پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں آفتاب گل صاحب سب سے پہلے سر میں آپ سے جاننا چاہوں گا یہ پاکستان پیپلز پارٹی نے جو کراچی میں ریلی نکالی ہے سب کو تنقید کا نشانہ بنایا گیا ایم کیو ایم کو بھی آڑے ہاتھوں لیا تحریک انصاف کو بھی حکومت وقت کو خاص طور پر وفاقی حکومت کو اس یہ سوال کیا ویلڈ ہے پوچھا جانا چاہیے کہ خود پیپلز پارٹی کی کارکردگی سندھ میں کیا رہی ہے لیکن انہوں نے کوئی کارکردگی کے حوالے سے تو یہ جلسہ نہیں آج کیا دیکھیں وہ مارجنلائز ہو رہے تھے تحریک انصاف جو ہے رائٹلی اور رانگلی ذرا آپ کو پسند آیا نہیں ہے بحث نہیں انہوں نے اب ہر میجسٹی جو اپوزیشن ہوتی ہے کسی ملک کے اندر وہ انہوں نے جگہ بالکل قبضے میں لے لی اپنے کیونکہ آپ یہ کہہ شاید کہیں کہ ان کی سیٹیں شاید پوری نہ ہوں زیادہ نہ ہوں لیکن یہ ماننا پڑے گا کہ ان کی کم از کم 3 صوبوں میں ایک خاص لیول کی ان کی پاپولیرٹی ہے وائل دا پیپلز پارٹی از کنفائن ٹو دی انٹیریئر آف سندھ اب دیکھ لیجیے آپ کے سامنے ہے یہ وہی صوبہ ہے یہ وہی شہر ہے لاہور کا میں ابھی آپ کو بتا رہا تھا پانچوں کی پانچوں سیٹیں بھٹو صاحب نے یہاں سے جیت لی ان کی ضمانتیں ضبط ہو جاتی تو انہوں نے اس کو ریوائیو کرنے کے لیے ریئیکٹ ضرور کیا ہے کہ بھائی یہ ہماری جگہ لی جا رہی ہے اور یہ آدھے گھنٹے کے پروگرام میں میں تو نہیں عرض کر سکتا کہ کیوں انہوں نے کیا ہے وہ میگنا کارٹا پہ سو کال جو تھا اس کا دستخط کیے ہوئے انہوں نے نواز شریف صاحب کے ساتھ اور آپ جیسے یہاں جو بڑے پڑھے لکھے کالم تھے اینکرز وغیرہ وہ بڑی تعریف کرتے تھے کہ میگنا کارٹا وداؤٹ ریئلائزنگ کہ میگنا کارٹا تو ایک بٹریل تھا میگنا کارٹا تو بادشاہ اور نوبلز کے درمیان تھا عوام کا تو اس میں تعلق کوئی نہیں تھا تو یہ انہوں نے بے نظیر صاحب کبھی ہم ہو جائیں گے یہ ایک تیسرا جو بیچ میں ایلیمنٹ آ گیا عمران خان کا اس کی وجہ سے انہوں نے یہ محسوس کیا کہ ہماری پریزنس ہونی چاہیے ایک میں آپ کو بات دوں یہ تو بسرا صاحب بیٹھے ہیں شاید یہ اگری نہ کریں کہ ان کا یہ خیال ہے کہ زرداری صاحب اور یہ بے نظیر صاحب کا کی جو لیگسی ہے ایسا نہیں ہے یہ لیگسی اسی ایک آدمی کی ہے جو پھانسی چڑھ گیا سمجھے یہ اسی کو اسی دیے کو یہ جلائیں گے کبھی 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 وہ جل جائے گا کبھی وہ نہیں جلے گا لیکن آج انہوں نے جو شو پٹ اپ کیا ہے ان کی شاید کوشش اب ان کی مرضی ہے کہ دے ول کم ٹو دی پنجاب میرا یہ خیال ہے کہ یہ پنجاب میں ان اے بگ وے آئیں گے یہ بھی ہاں ہاں آف کورس آئیں گے اس لیے آنا پڑے گا اب ان کو
तो आप ये कह रहे हैं कि पीटीआई ने बेसिकली एक तरह से उकसाया इनको कि ये हाँ, बिकॉज वो देखे ना मूवमेंट कर गए थे और ये अपने ये बड़े राजी थे वहाँ पर बैठे हैं, खुर्शीद साहब सब आ गए मुझे लगा के, वो एक बूढ़ा सा आदमी रखा था वो आ गया, जो चाया किया जिस किस्म की, मेरा मतलब यार थरपारकर में लोग फैमिन से मर गए, कोई शर्म आनी चाहिए किसी को, ये 21वीं सदी के अंदर लोग और बच्चे जौन से हैं वो भूख से मर जाएं। कभी आज ने सुना है आपने अफ्रीका के सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक्स में तो ये होता है, पाकिस्तान जैसे मुल्क में। तो फिर इन्होंने पीपल पार्टी ने इन्होंने रियलाइज़ किया होगा, और वो जवान है लड़का, यू सी इज अबाउट 27-28, तो वो सोचता होगा कि यार कुछ हमें भी करना चाहिए। सो आई एम क्वाइट श्योर कि ये उनका उनका कोशिश है, ये होती कितनी कामयाब होती है रिवाइवल की जौन से, ये मैं नहीं कह सकता। सही है, ये आप इत्तेफाक करते हैं वैसे बसा साहब कि एक दबाव तो था ना पीपल्स पार्टी के ऊपर, एक दबाव था कि जनाब इमरान खान पनामा के हवाले से बाहर निकले हुए हैं, जलसे कर रहे हैं, जुलूस, आपसे भी बारह प्रोग्राम्स में बात हुई, आपने कहा कि आप निकल रहे हैं, अगले हफ्ते निकल रहे हैं, बाहर आ रहे हैं, तो मजबूरी में एक रैली का इनकार करना पड़ा पीपल्स पार्टी को ये दिखाने के लिए कि जनाब हम भी हैं, सड़कों पर आ सकते हैं, ला सकते हैं। तो पीपल्स पीटीआई ने आपको उकसाया कि जनाब आप, पहली बात तो ये है कि आज की जो रैली थी ना वो दुनिया की तारीख में इतना बड़ा कभी दहशतगर्दी का वाकया नहीं हुआ कि 177 लोग उनकी जाने चली गई, 650 के करीब लोग जख्मी हुए, और आज हमने 18 अक्टूबर को करना था लेकिन वो छुट्टी थी, आज संडे का हमला आज किया, और वो लोग जो बड़ी डींगे मारते थे और जो कहते थे पीपल्स पार्टी ख़त्म हो गई, पीपल्स पार्टी दीवार से लग गई, तो मेरे ख्याल में आज उनके पेट में बहुत मरोड़ उठ रहे हैं और उनकी मुझेनी हालत का मुझे अंदाजा है। सिंध में पीपल्स पार्टी खत्म होने का भाई किसी ने निकाला, सिंध में पीपल्स पार्टी खत्म हो गई, आपने कराची में जलसा किया है, सिंध के लोग वहां पर इकट्ठे हुए हैं। जरा बात मुकम्मल कर लीजिए, मैं बतौर आज पाकिस्तानी और बतौर एक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुन के भी खुश इसलिए हूँ कि आज शहीदों का वारिस बीबी का लाल आज जिस जुर्रत के साथ, अजम के साथ, दलेरी के साथ बाहर निकला है और ये पैगाम दिया है कि आज पाकिस्तान के अंदर जो दहशतगर्द जो पाकिस्तान को नाकाम रियासत बनाना चाहते हैं, वो दहशतगर्द जिन्होंने बीबी को शहीद किया, वो दहशतगर्द जो हमारे 2 लाख लोगों को शहीद कर चुके हैं, उससे हमारे इरादे मुतजलजल नहीं हुए, उससे हम डरे नहीं हैं, हम छुप के नहीं बैठे। क्या क्या मतलब मैं समझ नहीं पा रहा, आप ये कह रहे हैं ना कि ये किस जरूरत के साथ, आपकी अपनी हुकूमत है, आपने खुद कंटेनर लगाए, सड़कें ब्लॉकिंग, सिक्योरिटी का इंतजाम किया, बाहर आ गए, इसमें दलेरी क्या, इस तरह तो इमरान खान ने 2500 जलसे इस तरह, भाई बहुत अच्छी बात है, हम कब कहते हैं आप एक रैली का ये क्रेडिट ले रहे हैं इतनी दलेरी के साथ, अभी तो कहते हैं ना, अभी तो मेरे भाई फिल्म बाकी है, जो बात अभी कही उन्होंने बिल्कुल सही कही है, आप जरा वेट उस दिन का कीजिए जब आप कहने अपडेटें दे रहे थे, जारी है कि पीपल्स पार्टी की तंजीमें नौ हो रही थी जो बहुत जल्द मेरे ख्याल में अब अनाउंस होने वाली है, पाकिस्तान की तमाम तंजीमें, बीबी की शहादत 28 दिसंबर है, उसके बाद यही कंटेनर ये अब यहाँ रुकेगा नहीं, ये कंटेनर, और उस दिन मुझे पता नहीं वो लोग किस तरह इसको लेंगे, आज जो कह रहे हैं ये आपका सूबा था आपका, देखिए कराची कभी भी टारगेट क्या, 30 साल क्या करना चाहते हैं, ये जो रैलियां निकाल रहे हैं, मैं बताता हूँ क्या करना चाहते हैं, हम मोबिलाइजेशन करना चाहते हैं, हम पार्टी को, वो लोग जो कहते थे कि पीपल्स पार्टी की बस क्यादत नहीं है, पीपल्स पार्टी क्या करेगी, अच्छा आज मैं बहुत सारे लोगों को सुन रहा हूँ, पता क्या कह रहे हैं, जी सिंध में तो आपकी हुकूमत है, तो कराची में मेरे भाई हमारी हुकूमत 30 साल से नहीं थी, आज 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 नहीं नहीं आज तो है 30 साल में, मैं आज भी कह रहा हूँ वहां पे एमकेएम बड़े मेयर स्टेट को, आज जिस तरह आम लोग निकले हैं, पीपल्स पार्टी आज भी हैव नॉट्स की नुमाइंदगी करती है, आप क्या कहते हैं कि आपका मैसेज ये है कि पीपल्स पार्टी के ये कंटेनर पंजाब आएगा, केपी जाएगा, और हम मॉडल टाउन के कातलों के खिलाफ, पनामा के चोरों के खिलाफ, और सबसे बड़े वो लोग जो आज आपकी फौज को बदनाम कर रहे हैं, दहशतगर्दों के मुकाबले में फौज को निशाना बना रहे हैं और मूजी की जुबान बोल रहे हैं, और सबसे इंपॉर्टेंट असदुल्ला जो पब्लिक इश्यूज हैं, पब्लिक इश्यूज क्या है, आज हाइड पार्क क्या बना हुआ है, आज माल रोड हाइड पार्क बने हुए हैं, आपके डॉक्टर्स, टीचर्स, किसान, हम पब्लिक इश्यूज के ऊपर सुन लें, पब्लिक इश्यूज के ऊपर पूरे पाकिस्तान में निकलेंगे और पीपल्स पार्टी ये मैसेज देगी, देखिए हार जीत हमने अगर सियासत हार जीत के लिए करनी होती, इख्तदार के लिए करनी होती, लोग कहना आसान है, कहना आसान है, लाश उठाना बड़ा मुश्किल है, मैं देखूं जब यहाँ पर तख्ता धार पे लटक जाए, मैं देखूं किसी को वो शहीद हो जाए, मैं देखूं, अब आप तो गुल साहब जानते हैं दुनिया के अंदर वाहिद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, कारकुनों तक अगर सबसे ज्यादा कुर्बानी है तो पाकिस्तान सर यही तो भुगत रहे हैं, कुर्बानियों की वजह से तो भुगत, भाई मैं नहीं कहता कि हम फरिश्ते हैं, हम दूसरे शायद की तरफ बढ़ रहे हैं, अली मोहम्मद साहब आपके साथ ना सही अलग से निकल आए,
लेकिन निकल आए, चले, रैली निकाली, सड़कों पर आ गए और जिस हुकूमत के खिलाफ आप नारे लगाते हैं उसी हुकूमत के खिलाफ उन्होंने भी नारे लगाए। किस तरह से कॉमेंट करेंगे, इस रैली को देख कैसे रहे आप? असद साहब, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और अभी मैं और बसरा साहब एक और प्रोग्राम में भी इकट्ठे थे और वहाँ भी मैंने मुबारकबाद दी है और यहाँ भी मुबारकबाद दूंगा कि आपको बहुत बहुत मुबारक हो पीपल्स पार्टी को, आपने अच्छा एक शो किया, अच्छी गैदरिंग की। लेकिन जो बात की बात में करने लगा हूँ वो शायद थोड़ी सी तलख हो, बसरा साहब उसको प्लीज बर्दाश्त कर लीजिएगा कि जो 40 साल के गुनाह हैं, 45 साल के, वो एक कामयाब रैली से नहीं धुल सकते। इस वक्त पिछले 40 साल का अगर आप हिसाब निकाल लें तो 10-10 साल की दो डिक्टेटरशिपें गुजर चुकी हैं और बड़ी सियासी जमातों जिन्होंने हुकूमतें बनाई हैं उसमें मुस्लिम लीग नवाज ने 3 दफ़ा और पीपल्स पार्टी ने भुट्टो साहब की बीबी मोहतरमा मोहतरमा बेनजीर भुट्टो शहीद साहिबा की 2 और 1 और 4 दफ़ा पीपल्स पार्टी ने वजीर आजम बनाए हैं इस मुल्क में। 20 साल से सिंध में वो हुकूमत में है, उसका हिसाब बिलावल भुट्टो साहब को देना चाहिए कि जिस लियारी में वो खड़े हैं उस लियारी में कितनी यूनिवर्सिटियां उन्होंने बनाई हैं पिछले 20 साल में, कितने हस्पताल कराची में और सिंध को दिए हैं, थर में 20 साल से उनकी अपनी हुकूमत, थर में लोग क्यों मर रहे हैं। और इसका भी उनको जवाब देना पड़ेगा कि अगर वाकई वो करप्शन के खिलाफ हैं तो क्या वो जरदारी साहब जो उनके वालिद मोहतरम हैं उनसे उस पैसे का हिसाब लेने के लिए तैयार हैं जो सरे महल और स्विस अकाउंट्स की सूरत में मौजूद हैं? और उसके साथ साथ ये सवाल भी अवाम और वक्त उठाएगी कि रोटी, कपड़ा और मकान के नाम पे जिस जमात को अवाम ने अपना दिल और सब कुछ दिया उसने कितना रोटी, कितना कपड़ा और कितना मकान दिया? वो तो आज भी कह रहे थे कि पीपल्स पार्टी ने हमेशा रोजगार दिया और नून लीग की हुकूमत ने रोजगार छीना, वो तो आज भी ये कह रहे हैं। उसका फैसला असद साहब, उसका फैसला अवाम करती है और अवाम इलेक्शन है उसका फैसला कर देगी, उसमें किसी को लड़ने झगड़ने की जरूरत नहीं है। हाँ, उनका एक अच्छा शो था, उनको हक है, आज उसको सेलिब्रेट करें। जो जमातें या जो लीडर्स इसको नापसंद करते हैं और जिन्होंने इसको कंडेम किया मैं समझता हूँ वो सियासी लोग नहीं है। सियासतदान हमेशा दूसरी सियासी जमात की एक्टिविटी को अप्रिशिएट करता है, लेकिन जो हक है वो हक है और वो ये है कि पीपल्स पार्टी ने रोटी, कपड़ा, मकान के दावे और नारे से एहतसाब नहीं किया। सही मायनों में स्टेटस को के खिलाफ आज की जमात जदोजहद कर रही है वो है पीटीआई। और अगर कोई लीडर इस वक्त सही मायनों में वक्त के तिरानों के खिलाफ निकला है तो मूसा का किरदार इस वक्त इमरान खान ही अदा करना चाहिए। सही है। चलें एक मुख्तसर ब्रेक ले लेता हूं जरा मैं। एक इंटरेस्टिंग बात यह है कि जहां जहां पर गुल साहब, जहां जहां पीपल्स पार्टी का स्ट्रांग होल्ड रहा है, जो जो एरिया जहां पर पीपल्स पार्टी मजबूत रही है, बदकिस्मती से वो इलाके आज भी पसमानदा है। लियारी समेत आप सिंध में चले जाइए, लाड़काना चले जाइए, जहां चले जाइए, तो इसकी वजह क्या, ये महज इत्तफाक है या कुछ और? एक मुख्तसर ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। ब्रेक के बाद आपको फिर खुशामदीद कहते हैं। आफ्ताब गुल साहब, ये क्या महज इत्तफाक है या पीपल्स पार्टी की कारकर्दगी कि जहां जहां पर पीपल्स पार्टी का स्ट्रांग होल्ड रहा है वहां वहां पर वो इलाके आज भी पसमानदा है? लियारी में खड़े होकर बिलावल भुट्टो आज खिताब कर रहे थे, लियारी में आप जाएं वहां क्या हालात हैं गंदगी के, क्या लोगों को सहूलियात मिली हैं? ना कॉलेज है, ना स्कूल है, ना पार्क्स हैं, ना कोई इंफ्रास्ट्रक्चर है, ना सीवरेज का निज़ाम ठीक है, ना पानी पीने के लिए मौजूद है। और यही हाल आप देश सिंध में भी है, यही हाल आप जाकर देखें तो थरपारकर में भी है। तो पीपल्स पार्टी ने परफॉर्म किया है आपके ख्याल में? देखें प्रोग्राम आपका छोटा, बीच में ब्रेक भी होने हैं। मैं एक बात इसकी, इन दोनों साहब की जो ये मेरे बाएं बैठे हैं और खान साहब ने जो कहा, देखिए समहाओ ये इम्प्रेशन हो गया है कि ये जो सियासी जलसे हैं ये कोई खेल तमाशा है। उनके मुंह से भी 2 दफ़ा इनएडवर्टेंटली कह रहे हैं, एडवर्टेंटली ये फ्राइडियन स्लिप है मैं समझता हूँ, उन्होंने कहा शो हुआ था, इन्होंने भी वही लफ्ज इस्तेमाल किया। और भाई शो होना है, पॉलिटिक्स इज़ अ सीरियस थिंग या बिजनेस, ये कोई शो थोड़ी होता है कि वहाँ चले जाएँगे और 205 बंदा आएगा और वो गाने छाने लगेंगे। इस बात ये बात फ़र्क है। दूसरी बात आपने ठीक कही, लेकिन एक आपको बात में बताऊं, भुट्टो साहब सिंधी ज़रूर थे लेकिन याद रखिए उनका जो बेस ऑफ सपोर्ट था, उनकी रंप सपोर्ट पंजाब में से थी, ये याद रखें। वो बिल्कुल नहीं, वहाँ तो देखें चंद जगीरदार वडेरे, देखिए हफीज़ पीरज़ादे की सीट एक कराची से थी,
एक सीट उसने सतार कबूल अपनी सीट खुद ही जीत जाता था वहाँ से, बाकी तो भुट्टो साहब ने बदीन से इधर से उधर से भुट्टो साहब ने या खुद सीटें जीती या बड़े बड़े जागीरदारों ने और वडेरों ने जीती, जो तो हिसाब थे कुतालपुर है कोई इस किस्म के नाम जिनके मेरे जबान पर नाम भी नहीं चढ़ते उन लोगों वो इलेक्टेबल बिल्कुल, इसलिए वो कोई वहाँ कोई मार्का नहीं था, मार्का तो यहाँ पंजाब में था जिसकी तकलीफ भी जान सी है पाकिस्तान के इस्टेब्लिशमेंट को ज़्यादा हुई। बात सिर्फ बात यह है कि ये जो आज का था मामला, ये अब ये कह रहे हैं, मुझसे पहले बात कर रहे थे कि जनाब ये इस वास्ते किया गया कि वहाँ पर कोई पता नहीं कोई मर गया था क्या, देखिए इसको तहरीके इंसाफ के जलसों से ना, तहरीके इंसाफ गुड बैड और इनडिफरेंट, उन्होंने एक माउंट किया हुआ है चैलेंज टू दिस गवर्नमेंट, उन्होंने कहा ये गवर्नमेंट करप्ट है, ये इस इशू पे करप्ट है, ये जब तक पैनामा लीक्स नहीं भी हुई थी उससे पैसे भी इमरान खान ये कह रहा था, मैं नहीं कह रहा कि बड़ा गोवाला काम कर रहा है, लेकिन हैविंग सेड दैट देयर वाज ए पर्पस इन इट। अब ये जो आज का था वो ठीक है वहाँ लोग मरे, ये बिल्कुल ठीक इनका कहना था कि इससे ज़्यादा लोग कभी वहाँ पर नहीं मरे, लेकिन देखिए ये किस वास्ते ये सारा कारोबार वहाँ जो किया गया, देखिए बात सुने ये कितनी गाड़ियाँ आई होंगी, कितने पेट्रोल आया होगा, कितने लोग आए, आप पे खैर लोग खुद ही आ जाते हैं, छोड़ें अब मैं नहीं आ सकता अपने घर से तो इन लोगों ने गरीबों ने बेचारों ने क्या आना है। मैं ये कह रहा हूँ कि अगर ये इलेक्शन की प्रेपरेशन है या लॉस्ट ग्राउंड को करने के लिए तो इट विल टेक मच मोर देन ए सिंगल मीटिंग इन कराची टू रिवाइव द चांसेस ऑफ द पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, ये नहीं होने का। लेकिन इसमें जो मैं अर्ज जो करना चाहता हूँ इनको, मैं बसरा साहब बैठे हैं ये शायद मुझे बेहतर समझाएं कि पीपल्स पार्टी ने तो बिल्कुल अपना राइट फोरगो कर दिया, उन्होंने इमरान खान को मौका दे दिया कि लो भाई तुम आ जाओ, देखें इमरान खान की प्रेजेंस है ना फ्रंटियर NWFP क्या KPK जो है इसमें कभी भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रिप्रेजेंटेशन इस तरह नहीं थी, इवन व्हेन हयात खान वाज़ द चीफ मिनिस्टर वो हमें बड़ी कॉबल टुगेदर करनी पड़ती थी, एक चीफ वो एक कोलेशन बनाओ उसको ही मिला लो फलाने को करा लो ये कर लो, पंजाब के अंदर बिल्कुल पीपल्स पार्टी वाइप आउट हो गई है, ये बहुत बड़ी क्रेडिटेबल है। कितना बड़ा चैलेंज है रिवाइव करना यहाँ पर, जैसे बसा साहब कह रहे हैं कि हम आ रहे हैं दिसंबर में आएंगे, वो आएंगे दिसंबर में, मैं बताऊँ ना जी देखिए हर मैं आपसे देखिए एक बात याद रखिए, पीपल्स पार्टी का ये कतन ये उसका ना तो उसका ये दस्तूर था और ना तरीका था कि वो बड़े बड़े नामों को लेके आ जाएं, ये उन्होंने भुट्टो साहब ने नामों को लिया ना 77 में तो हशर देख लिया अपना, ठीक है जी पीपल्स पार्टी भुट्टो साहब के नाम पे या पीपल्स पार्टी के मंशूर के ऊपर उन्होंने किया। अब अगर इन ये कहेंगे कि जो डिसअफेक्टेड लोग हो गए, अब इन्होंने मुझे बताया अभी कि एक गवर्नर साहब थे पिछले मखदूम हसन महमूद साहब, तो उनका बेटा जौन सा है वो पीपल्स पार्टी का सदन पंजाब का उसको उन्होंने चेयरमैन लगाया, आई हैव नथिंग अगेंस्ट हिम, वो उनके घोड़े वोड़े हैं बड़े अच्छे आदमी हैं वो, लेकिन फॉर गॉड सेक यार को बात सुनो, इस तरह ये पीपल्स पार्टी का कम्प्लेक्शन ही नहीं था, ये हमारा कम्प्लेक्शन ही नहीं था हमारा, मैं कहता हूँ और इस तरह रिवाइवल आपने ये रिवाइवल किस तरह हो सकती है, रिवाइवल तो ये अगर पीपल्स पार्टी वो जगह को ऑक्यूपाई करना चाहती है जो मुस्लिम लीग नून कर चुकी है तो फिर तो ठीक है, फिर तो मुझे कोई मुमकिन है उनको गिरा लें, उनके कारोबारी भी ले लें, उनका ये भी ले लें, ये नहीं हो सकता कि आप बड़े बड़े जागीरदार और ज़मींदार लाएं, मैं बताऊं लोगों ने इस बात को एक्सेप्ट नहीं करना, उन्होंने 77 में एक्सेप्ट नहीं किया, 77 में भी पीपल्स पार्टी का ये जो कम्प्लेक्शन था कि सारे जाट इकट्ठे कर लो नहीं किया, ये पीपल्स पार्टी जौन सी है ये अगर उससे ही पॉलिसी ठीक नहीं है रिवाइवल की, बस साहब कैसे रिवाइवल होगी फिर, देखिए और पंजाब में नहीं होगी तो फिर आप अस्दुल्ला भाई जरा सब्र कीजिए ना, जरा वो कहते हैं ना अभी पिक्चर मेरे भाई बाकी है, कोई परेशानी नहीं है इस पीपल्स पार्टी को ख़त्म करते करते, ज़ियाउल हक दुनिया से चला गया, मुशर्रफ आज दुनिया के सामने उसकी क्या मिसाल है, और मैं आफ्ताब गुल साहब कोई नहीं कर सका, आपने खुद जो किया है सुनिए, नहीं पीपल्स पार्टी ने खुद जो किया आज मेरे ख्याल में, आज मेरे ख्याल में उन लोगों को बड़ा अच्छा जवाब मिल गया जो ये समझते थे, उनकी ख्वाहिश भी बहुत है और बड़ा अरसा हो गया उनको पीपल्स पार्टी को ख़त्म करते हुए, अस्दुल्ला भाई मेरे ख्याल में आज कौम को जवाब मिल गया इस बात का कि आज भी अगर बिला शहीद जुल्फकार अली भुट्टो का नवासा और शहीद बीबी का बेटा जब सड़कों पर निकले तो उसके साथ कौन से लोग निकले, वो नहीं निकले जो इमरान खान के साथ एक एलीट निकलती है, या पांव से नंगे लोग निकले सर से नंगे लोग निकले, तो ये आज की बात है सर, नहीं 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 ये क्यों फखर की मैं क्यों कह रहा हूँ, आपने साला साल से उनको अगर जूती नहीं दी और कह रहे हैं कि पांव से नंगे लोग निकले तो इसमें फखर क्यों, भाई मेरी बात सुन लीजिए, पीपल्स पार्टी आज भी रिप्रेजेंट करती है किसको, पाकिस्तान के किसान को, मजदूर को, कुचले हुए तबकात को, उन लोगों को जो हैव नॉट्स है और उनकी तादाद बढ़ रही है, इसमें यह कहना कि फलां आज जो मौजूदा हुकूमत है उसने तो जितनी उनकी जालमाना पॉलिसियाँ और IMF का जो वजीर खजाना लगा हुआ है उस वजह से लोगों के और हालात ख़राब हो गए हैं। मैं आपको एक बात अर्ज करूँ,
अभी कराची जैसे शहर से कचरा नहीं उठा सकती सर, इंशाल्लाह उठाएंगे। क्या आप घबराए नहीं, आज मेरे ख्याल में कराची के लोगों ने जवाब दे दिया कि कचरा कौन उठा रहा है वहां से। जिस बड़ी तादाद में कराची के लोग निकले हैं, मैंने तो कम से कम 12-14 किलोमीटर का सफर 15 घंटों में, लोग बड़े बड़े छोटी छोटी रैलियां करके, वो अपने कैमरे फोकस करके, आज खलके खुदा निकली है। सुदुल्ला भाई, अली मोहम्मद भाई का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने मुबारकबाद दी बहुत बड़ी कामयाब रैली पे, लेकिन वो कहते हैं ना बगल में छिरी मुंह में राम राम, साथ ये भी कह दिया कि जी वो आसिफ जरदारी साहब की करप्शन। भाई बात यह है कि किसी की तरफ आप अगर एक उंगली उठाते ना, चार आपकी तरफ भी आती है। सुन लेना मुझे बताइए, मैं जवाब देता हूँ ना, एक उंगली किसी की तरफ उठाते हैं, चार आपकी तरफ भी उठती है। आसिफ अली जरदारी साहब ने 14 साल जेल काटी, आज भी मैं कहता हूँ अली मोहम्मद साहब एडवोकेट भी हैं कि ये काम जेल ना, जेल में जवाब देने लगा। कौन सी जेल काटी? 10-10 लाख की मशीनें लगवाई गई उनकी कमर ठीक करने के लिए। कौन सी जेल काटी? बात मुकम्मल कर लो, अली मोहम्मद साहब से मैं कहता हूँ, चैलेंज देता हूँ, वो एडवोकेट है ना, आज तो अदलिया आजाद है, जाए ना हमारे खिलाफ ये भी सबूत लेकर चले जाएं कि वही आसिफ अली जरदारी साहब है जिनको स्विस केसेस में शबाज शरीफ साहब ने कहा था हम पेट फाड़ देंगे हम आए। मैं देखता हूँ कि आज भी एक क्रॉस द बोर्ड इंतजाम होना चाहिए। एक बात अर्ज करूँ, खान अली मोहम्मद साहब को वो ATM मशीनें याद नहीं है जो उनके इर्द गिर्द खड़ी हुई हैं, अपने चोर याद नहीं है, हमें गाली देने की आदत है। पीपल्स पार्टी, आपने कहा पंजाब में रिवाइवल, देखें मैं कहता हूँ हाँ पंजाब में हमें बहुत मेहनत करने की जरूरत है, पूरे पाकिस्तान में मेहनत करने की जरूरत है, तो हम करेंगे मेरे भाई। हम आज मैं कह रहा हूँ ना, आज देखिए ना बिलावल साहब के मुतल्लिक क्या क्या प्रोपेगेंडा किया जाता था, ऑक्सफोर्ड का पढ़ा हुआ नौजवान उर्दू बोलने नहीं आती, आज उसने कहा है कि हमारा जीना मरना इस धरती माँ के साथ है। इंशाल्लाह आप भी इधर हैं, हम भी इधर हैं। बार बार मैं आपको अर्ज कर रहा हूँ, ये कंटेनर इसका इंतजार कीजिए, ये जब KP में जाएगा, जब पंजाब में आएगा, और पीपल्स पार्टी कभी इस बात पे नहीं करती कि हमने एम्पायर की उंगली के इशारे पे सियासत करनी है, हम खलके खुदा के जोर पे सियासत करते हैं। सीटें मां सुन लें, सीटें कम भी होती हैं, सीटें ज्यादा भी होती हैं, सही है, बिल्कुल ठीक है। पीपल्स पार्टी का मौकफ ये है कि हमने हमारी जो आइडियोलॉजी है वो क्या है, जो शहीद ज़ुल्फ़िकार भुट्टो की आइडियोलॉजी है, जो बीबी की आइडियोलॉजी है, उसकी सोच पे ये शहीदों का लाल आया है और इंशाल्लाह मंजिल अचीव करेंगे। चलें ठीक है, मैं जरा जफर अली शाह साहब मेरे साथ मौजूद हैं, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा। जफर अली शाह साहब, पहले तो PTI मैदान में थी मुस्लिम लीग नून के खिलाफ, और अब तो बिलावल भी और पीपल्स पार्टी भी सड़कों पर आ गई है, बड़ी कामयाब रैली करती है, तो क्यों हुकूमत क्या वाकई अब दबाव में आ रही है सर? कौन सी हुकूमत, सूबा सिंध की या वफाक की? नहीं सर, वफाक की नहीं, नहीं वफाक की इस तरह दबाव में कैसे आएगी? आपने जलसा कराची किया तो वो दबाव इस्लामाबाद में आ जाएंगे। सियासी जमातें जलसे करती रहती हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आज जो जलसा रेडी किया अच्छा है, ये बहुत अच्छी एक्टिविटी। आप ये कह रहे हैं कि ये बेजरर सा जलसा था, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता? बिल्कुल, और लेकिन एक लिहाज से उनका ठीक रहा है कि वो उधर कराची में चूंकि एक खला पैदा हुआ है और उस खला को पुर करने की कोशिश की है इस जलसे ने। अब आगे जाके देखते हैं कि इसमें कितनी कामयाबी हुई है उस खला को पुर करने। तो सर ये जो कहा कि तख्ते रावण से निजात चाहता हूं मैं, बिलावल ने कहा और यार तकरीर में उन्होंने कहा और हुकूमत के खिलाफ उन्होंने नारे लगाए, तो ये आप नहीं समझते कि इसके ये जो कह रहे हैं उनका यही मतलब है? ही मीन इट? नहीं, मैंने समझता कोई नहीं, ये बराबर सर तो खैर चलो एक रिहर्सल कर रहे हैं, अच्छी बात है, यंग बच्चा है, बेटा है, बंदे लेकिन वो जब बुजुर्ग आएंगे तो अगर उन्होंने ये कह दिया कि हम रायमंड के साथ मिलकर चलकर अब जमहूरियत को बचाएंगे के और उसकी प्रोटेक्शन भी करेंगे और ये, तो फिर क्या होगा? ठीक, सही है, चले बिल्कुल ठीक है। एक मुख्तसर ब्रेक ले, मुझे जाना था लेकिन एक ब्रेक का वक्त है, एक मुख्तसर ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। ब्रेक के बाद दोबारा खुश आमदीद कहते हैं। अली मोहम्मद खान साहब, अब जरा मुझे बताइए सर, आपके प्लान्स क्या हैं, इस्लामाबाद को कैसे बंद करने के लिए जा रहे हैं? अब जो आपने डेट दी है और लेटेस्ट डेट क्या है, क्या करने के लिए जा रहे हैं, कैसे बंद करेंगे कारोबार, क्या दुकानें बंद कराएंगे, दफातर बंद करा देंगे, शहर का मुहासरा कर लेंगे, स्ट्रेटेजी तैयार हो गई है या हो रही है अभी? पहले तो मैं बसरा साहब के चैलेंज के जवाब दे दूं, भाई हमारे वो भी वकील हैं, देखें उन्होंने कहा कि जरदारी साहब के जो करप्शन के चार्ज हैं तो आप अदालत चले जाएं। देखें जिस दिन हमारी इस मुल्क में हुकूमत आएगी और FI और नैब हमारे नीचे आएगी तो जरदारी साहब सिर्फ नहीं एक शख्स को हम टारगेट नहीं करेंगे, जिस जिस आदमी ने मुल्क को लूटा है सबसे सवाल होना चाहिए, एक बात। दूसरी बात यह है उन्होंने हमारे जमात के कुछ लोगों की तरफ इशारा किया
अगर वो ये समझते हैं कि वो करप्ट हैं तो इनकी तो हुकूमत थी पहले, उसमें इनको पकड़ लेते या मियां साहब को पकड़ना चाहिए। देखें, इस तरह से किसी पे इल्जामात नहीं लगाने चाहिए। जहां तक जरदारी साहब का ये ताल्लुक है, मैं समझता हूं कि बिलावल साहब के पास अपॉर्चुनिटी है, लेकिन जब तक वो जरदारी साहब के जेर साया हैं, जाहिर है वालिद हैं, उनसे तो दूर भी नहीं हो सकते, लेकिन वो एक पोलिटिकल जो उनका साया है वो देखें, बेनज़ीर भुट्टो साहबा वाला ने इतनी बड़ी इज्जत थी लेकिन वो आगे ना बढ़ सकी, वजह उसकी क्या है? वही मिस्टर 10%, वो एक क्लियर बात है। एक और चीज़ जो मुझे समझ नहीं आती, और प्लीज़ मुझे बियर मी आउट, हैव पेशेंस, थोड़ा सब्र से मेरी बात सुन लीजिएगा। इस मुल्क में हर आदमी गरीब की बात करता है, पीपल्स पार्टी भी करती है। पिछले 50 साल में जब से पीपल्स पार्टी बनी है, कभी एक दिन भी किसी मजदूर या गरीब का बच्चा इसका चेयरमैन रहा है? आज भी इस कंटेनर पे कितने मजदूर या गरीबों के बच्चे ऊपर खड़े थे? और ये सवाल मैं बार बार पूछता हूँ कि आपने जो शहदा की आज कॉन्फ्रेंस की या प्रोग्राम किया, उस शहीदों के घरों में कभी नान नफिका किसी ने पूछा? सिर्फ एक दफा जाके फोटो ऑप्स तस्वीरें बना लेना, और ये सिर्फ बिलावल साहब की नहीं मैं बात कर रहा हूँ, मैं पूरे पाकिस्तान को ये कह रहा हूँ कि जितने इधर हमारी भी हुकूमत पख्तूनख्वा में, हमारे वज़ीर आला, हमारे वज़ीर आज़म, हमारे सदर, इवन चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, ये सब लोग जाके हम फोटो ऑप्स करते हैं। उन शहीदों के घरों में कभी किसी ने पूछा है कि बच्चे को नौकरी, वो बेवा के सर पे हाथ रखने से काम नहीं होता, उसको महीने के एंड में उसको बिल आते हैं बिजली और गैस के? इन चीजों पे कोई तवज्जो नहीं है, सारा फोटो ऑप्स है। देखें, 40 साल की काम ना करने को आप एक इस तरह का प्रोग्राम करके, और जहां गुल साहब ने बात की ना कि शो का मतलब सिर्फ ड्रामा नहीं होता, ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी में अभी ब्रेक में मैं उसकी मीनिंग देख रहा था, प्रेजेंटेशन उसका मतलब है, उसका मतलब है कहीं एक काम करना, एक मुजाहिरा करना। तो अगर उन्होंने किया है, शो एक पॉलिटिकल टर्म में भी यूज होता है। जहां तक आपने मेरी जमात का कहा, देखें, हम एक चीज पे यकीन रखते हैं तहरीक इंसाफ कि अगर जुल्म हो रहा है तो आप उसको कानून के दायरे में रहकर सिर्फ ड्राइंग रूम और टॉक शो में नहीं, आप मैदान अमल में उतरें, अपने काम से साबित करें। एक दिन आपने एक पावर शो करके घर चले गए, नहीं, आप क्या आवाम के इशू पे निकले हैं? क्या आप हकीकी मायनों में मियां साहब की अपोजिशन कर रहे हैं? अगर कर रहे हैं तो आपकी सिंध की लीडरशिप क्या पंजाब की लीडरशिप के साथ एक लाइन पे है, एक पेज पे है? नहीं है, क्योंकि इस वक्त पीपल्स पार्टी को एक एहसास है कि यार सिंध अब अभी कंट्रोल में है, थोड़ा बहुत पंजाब नहीं है, स्टेटस को रहने दो, सिंध तो हाथ में रहे। हम कोई कानून को हाथ में नहीं उठा लेने जा रहे, हम रोडों पे बैठेंगे, एहतजाज करेंगे, कोई भी पत्थर नहीं उठाएगा, कोई वहां पे किसी के साथ ज्यादती नहीं करेगा। हाँ, अपने डिफेंस में जो है, जो भी आप एक मुनासिब तरीका अख्तियार कर सकते हैं वो हमारे पास आके कानून के अंदर रहते हुए। लेकिन आप मुझे एक चीज बताएं ना, आज जिन जिन लोगों ने पाकिस्तान में हुकूमत की, हमने तो नहीं की, एक दिन भी नहीं की, क्या 70 साल बाद आपको लगता है कि अगर इस सिस्टम को ऐसे रहने दिया जाए, चलने दिया जाए, और आप इस सिस्टम में कोई हलचल नहीं क्रिएट करना चाहते, क्या आपको असद साहब लगता नहीं है कि आपके और मेरे बच्चे भी इन लोगों के गुलाम रहेंगे? क्यों आपके और मेरे बच्चों को हक नहीं है? अली साहब, आप रिस्पॉन्ड करना चाह रहे हैं? अली भाई, एक वैसे उनकी बात मैं ऐड कर रहा हूँ ना आपको, अगर ये जो आपने आप ताकत का मुजाहरा किया है अपने होम टाउन में, या आपने लाहौर में किया होता, रावलपिंडी या इस्लामाबाद में किया होता, तो शायद उसका पॉलिटिकल मीनिंग कुछ और होता। आपने अपने होम टाउन में कर दिया जो कि बहुत आसान था, तो ये कैसे साबित करेगा कि जनाब आप बड़े इस बात का जवाब देने से पहले, जो हिपोक्रेसी रवैया है ना इमरान खान और उनके फॉलोअर्स का, मैं अब बाहर निकली तो दूर तलक जाएगी, यानी कि ना किसी किस्म की अखलाकियात। अभी जरदार जो शेख रशीद, जिस तरह की छिछोरी हरकतें, मैं नहीं, वो कहते हैं गंद पे पत्थर मारो तो अपने कपड़े ख़राब होंगे, इनके स्टेज पे खड़े होकर इमरान खान की मुशावरत से जो गालियां देता है, और फिर खान साहब का जो रवैया, हर किसी को गाली देना, और अभी अली मोहम्मद साहब वो 10%, वो देखे ना मेरी बात सुने, अब खान साहब के मुतल्लिक जिस तरह के सीरियस एलिगेशन हैं, जो बंदा अपनी बच्ची को उसके सर पे, अब छोड़ दें मुझे, नहीं नहीं नहीं, अच्छा ये जाती बात है, यानी वो और पर्सनल, यानी कि इतना बड़ा साइको केस, जो अपने आप को ये समझे कि मैं मौला जट या नूरी नाथ या शायद मैं बन गया हूँ, कि वहां पर बैठ के हर किसी को गालियां दूंगा। आज मैं अली भाई की जहनी कैफियत और उनके जो पेट में मरोड़ रहा हूं उसको समझ सकता हूं। सुन ले अली भाई, सुन ले, इनकी घबराहट को भी समझ सकता हूं, क्योंकि वो कहते हैं ना, क्या समझते हैं अली भाई, सुन ले, आपने बोला नहीं, बात बाद में कर लीजिएगा, अली भाई मैंने बयान में नहीं बोला, बात कर लीजिएगा, दिस इज सॉरी, दिस इज बिकमिंग, अली भाई आपने बातें की है ना, आप मेरे लीडर को कभी क्या टाइम दे रहे हैं, आप मेरे लीडर के मतलब क्या चलते कर रहे हैं, अब आपके लीडर आपको आईना दिखाया था, बुरा मान गए,
आप मुझे बताइए, आपने कहा दूसरी बात पे रहे, मैं तो आपको पॉलिटिकल डिस्कशन था, इनका प्रॉब्लम सुनिया गलियां, और मैंने ये भी नहीं कहा आपसे कि आपको ये था कि हम अकेले निकले हुए हैं, हम ये अपोजिशन भी है, हम हुकूमत भी है, हम गालियां भी दे ले पंजाब में, आपने बात कही है, मैं आपको पहले कह रहा हूँ ये रैलियां करते रहे बिलावल साहब निकलेंगे, हम इनसे बड़े जल्द तीन साल से सुन रहे हैं, नहीं नहीं ये बिलावल साहब पंजाब आ रहे हैं, बिलावल साहब पंजाब आ रहे हैं, हम निकले नहीं निकले ना, अब निकलेंगे ना, क्योंकि आप निकलने से डरते हैं। आज पहले दिन बिलावल साहब जब से पॉलिटिक्स में आवाम में गए हैं और ये सिलसिला कंटिन्यू होगा, और ये झटके लग रहे हैं ना तरीके इंसाफ को और नून लीग को, अच्छा ये मुसलसल लगेंगे, ये जो ये मुसलसल लगेंगे सर, मैं एक बात मुझे एक मिनट दीजिएगा, यहाँ एक पॉलिटिकल, शुक्रिया, एक मिनट मुझे दीजिएगा, देखिए यहाँ एक पॉलिटिकल गुफ्तगू हो रही है, मेरी बसवा साहब से रिक्वेस्ट है कि पॉलिटिकल बात का जवाब लीडरों को गालियां मत दें, ये लीडरों को गालियां देने का रिवाज आपने शुरू किया है, इसको खत्म कर दें। बसरा साहब इट इज वेरी रॉन्ग, और आपने आज बड़ा मायूस किया है अली भाई, अच्छा आप मेरे लीडर को गाली दें, मैं आपको जवाब नहीं दूंगा, देखिए करप्शन क्या बात है, करप्शन क्या एलिगेशन, आप भी नवाज शरीफ का मैंने हम मुतालबा करते हैं कि करप्शन, देखिए ना करप्शन के हवाले से बिल हम सेशन में लेकर आए, हम कहते हैं कि क्रॉस द बोर्ड अली मोहम्मद साहब जी सर, देखें मैंने पॉलिटिकल सवाल उठाया कि एक जमात गरीब के नाम पे बनी है, उस जमात में कभी कोई गरीब का बच्चा लीडर बना है, कभी उसने गरीब को अस्पताल कितनी रोटियां दी हैं, कितने रोजगार दिए हैं, कितना मेरिट सिस्टम लेके आए, इसका जवाब, इसका जवाब कार को नहीं बड़े बड़े उधर पहुंचे अली भाई, एक मिनट मुझे बियर में आउट ना, जिस दिन आपको वजीर आजम बनाएंगे ना इमरान खान सर, तो मुझे बताइएगा हमारी पार्टी में आप कार का वजीर आला बने हैं सर, बात वजीर आजम बने हैं, जरा ब्रेक पे बात तो सुन लीजिए, जी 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 अली साहब मेरी बात तो सुन लीजिए, कर लें जरा, मैं ये अर्ज कर रहा हूँ, देखें अब ज़ातियात पे प्लीज बातों को लेके ना ली जाइए, एक एक चले एक एक मुस्तसर ब्रेक में के बाद वापस आते हैं, जरा इस पर मज़ीद बात करें। ब्रेक के बाद आपको खुशामदीद कहते हैं। आफ्ताब गुल साहब, बिलावल साहब ने आज अपनी तकरीर में बार बार इस बात का इजहार किया कि मैं नई टीम बना रहा हूँ, नए जज्बे के साथ आ रहा हूँ, तब्दीली लेकर आ रहे हैं, लेकिन जो मोतरजीन है वो ये कहते हैं कि बिलावल साहब के पास तो इख्तियारात ही नहीं है, इख्तियारात तो आसिफ जरदारी साहब के पास हैं, तो बिलावल अगर कुछ करना चाहें भी तो नहीं कर सकते। मैं ये जो बात है ना, ये तो एक फजूल बहस है स्पीशियस ही, कि उनके इख्तियारात नहीं है, इख्तियारात की बात नहीं होती, पीपल्स पार्टी जो है वो जहाँ पर चली गई है वहाँ से रिवाइव होना बड़ा मुश्किल है। मैं आपको देखें, आई हैव नथिंग टू डू विद तहरीक इंसाफ, उसे मेरा मतलब मेरा उनसे क्या लेना देना है, लेकिन ये एक एक रिएक्शन के तौर पर ये रिएक्टिव है उनके सारा मामला कि बाबा ये तो सारा जो देखने ऑपोजिशन तो होनी होनी है ना कहीं ये तो नहीं होता कि नवाज शरीफ साहब चलते रहेंगे, तो वो उसको काटने के लिए और उसको काउंटर करने के लिए अब वो पीपल्स पार्टी हो गई है, लेकिन देखिए उसमें प्रॉब्लम ही आ जाएगी कि भाई वेदर दे लाइक हिम और नॉट, मैं नहीं उसको कह रहा उनको सपोर्ट थोड़ी कर, वो अली मोहम्मद साहब करेंगे खुद ही, इमरान खान के ऊपर कभी भी आपने करप्शन का इल्ज़ाम नहीं लगा और ना ही कभी, मैं उसे खेलता रहा मेरे साथ, वो नहीं वो है ही नहीं इस किस्म का, इसलिए भाई उसको बहुत बड़ा एक एडवांटेज है। मुझे नहीं पता इनकी पार्टी में वो लगते दो तीन लोग हैं, कलीम खान, वो क्या नाम है वो अलीम खान है, और एक और वो शुगर मिल वाला, उनके मतलब ये लोग बातें बातें करते हैं, वो खुद ही देखी जाए क्या होता है। बात असल में ये है, ये सियासत की बात है, चूँकि वो आगे बहुत चले, देखें वो किसी जमहूरियत में एक दूसरी पार्टी ने तो होना ही था ना, वो बड़ी तेज़ी के साथ तहरीक इंसाफ, बल्कि आप पिछला इलेक्शन देख लीजिए, इनकी सीटें पंजाब में देख लें, उनकी सीटें देख लें, वो सीटें जीते नहीं पंजाब में, अब टेक अवे दी MQM जो कि आम ब्लॉक जीत जाती थी, हमने कब नहीं कहा, नहीं नहीं तो खान साहब अब लीडर है, खान साहब जो है फॉलोइंग है, हम कब मानते हैं इस बात, देखें फिर एक, हाँ फिर एक बात है कि बेनजीर भुट्टो साहब के जाने के बाद, खासतौर पर भुट्टो साहब के बाद ही कम्प्लेक्शन चेंज कर गया इसका, लेकिन उनके जाने के बाद
ये जो इनका फैसला था कि सरदारी साहब ये ख़ानदान में रहे, ये मेरा मतलब को मुगल बादशाह हैं, ये कौन है, हुआ दे मेरा मतलब, मैं भुट्टो साहब ने तो कहा था ना, किरमानी ने कह दिया कोई बात हुई तो उन्होंने कहा, किरमानी साहब ने कहा, उन्होंने कहा हुई शी, तो मैं पूछना चाहता हूँ सरदारी साहब कौन है, सरदारी साहब अगर की शादी है उनके साथ बेनज़ीर साहब से ना होती तो ये मुझे बताएं कि ये उनकी जमात में होते हाकिम अली सरदारी के बेटे की वहाँ जाके दरबार के जवाब देने दीजिए, खत्म नहीं खत्म नहीं, तो मैं ये कहता हूँ वो जो लोगों का एतराज़ है ना कि ये खानदान के अंदर ये सारा मामला रह गया, वो उनका जायज़ आपने कहा आपने कहा कि ये जहां पर जिस लेवल पर पीपल्स पार्टी चली गई है यहां से रिवाइव करना बड़ा मुश्किल हो जाएगा, वहां पर कौन ले गया, उस सतह पर कौन ले गया, नहीं वो हालात भी ले गए, फिर बेनज़ीर साहिबा का इंतकाल हो गया, क्या हो गया, उसके बाद तो मौका मिला था, नहीं अच्छा मुझे एक सवाल का जवाब दे, बेनज़ीर करती थी बीबी साहबा की जिंदगी में, पूरे पाकिस्तान में 18 सीटें मिली थी आपको याद है ना, आप भी यहाँ थे, हम भी यहाँ, मैं भी उस वक्त पढ़ता था, टोटल 18 सीटें पूरे पाकिस्तान 97 की बात कर रहे हैं, उसके बाद क्या हुआ, क्या उसके बाद हम वज़ीर-ए-आज़म नहीं बने, क्या हम इस मुल्क के सदर नहीं बने, क्या हमारी सिंध के अंदर हुकूमत नहीं बनी, क्या हमारी कश्मीर के अंदर नहीं बनी, गिलगित बल्तिस्तान के अंदर बनी, आज भी लीडर ऑफ द अपोजिशन हमारा है, आज भी सेनेट का चेयरमैन हमारा है, आज भी सिंध के अंदर हुकूमत हमारी है। हाँ मैं आपको पहले कह रहा हूँ उसकी वजह क्या है, शहीद बीबी साहबा शहीद हो गई, उसके बाद आसफ अली जरदारी साहब एक ट्रांजिशन पीरियड के लिए वो आए, और अब मैं समझता हूँ जितना आसफ अली जरदारी साहब ने पार्टी को इंटैक्ट रखा है, ऐसे हालात में मुझे बताएं कौन सी पार्टी है कि जिसकी क्यादत को गैर फितरी तौर पर रास्ते से हटाया गया, पाकिस्तान में क्या और क्यादत है, जितने जख्म हम पे आए हैं, जितना हमें कट टू साइज करने की कोशिश की है, पाकिस्तान में और कोई पार्टी नहीं है। अब वक्त लगेगा, हम भागदौड़ कर रहे हैं, हम इंशाल्लाह पंजाब में, जिसको मैं बार बार कह रहा हूँ असल टारगेट ही हमारा पंजाब है, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी गुल सब सही कह रहे हैं, पंजाब से ही शेजुल्फकार अली भुट्टो बने थे, यहाँ से लोगों की सपोर्ट लेकर आए थे। हाँ हम मेहनत करेंगे, अपनी फिलोसफी देंगे, जो पीपल्स पार्टी का मैं आज भी कह रहा हूँ कि रोटी कपड़ा और मकान जितना नारा उस वक्त रेलेवेंट था शायद उससे ज्यादा आज रेलेवेंट है। हम उसी बेसिस पे बाहर निकले। राइट अब अली मोहम्मद साहब, जो मैंने सवाल आपसे किया था जिसका जवाब नहीं आ सका था, मैं जरा इस्लामाबाद में जो प्लान है आपका वो जानना चाह रहा था कि आप क्या करने वाले हैं, उसकी स्ट्रेटेजी बन गई है, बनने के मरहले में है, क्या क्या हो रहा है, किस तरह से बंद कर रहे हैं इस्लामाबाद को, कितने दिन का प्लान है, क्या नतीजे हासिल करने हैं? देखिए आपने अब काम का सवाल अब किया है, क्योंकि एक्सपेंड फोर्स एक चले हुए कारतूस पे हम एक घंटा गुफ्तगू कर चुके हैं, कौम को इसमें दिलचस्पी नहीं है, पीपल्स पार्टी रिवाइव होती है नहीं होती, कौम को अपने आप में दिलचस्पी है कि हम ये कौम रिवाइव होती है कि नहीं होती। देखें मंसूबा या प्लानिंग हमारी है, कल इस पर फाइनल मीटिंग हमारी हो जानी है, और अब भी मियां नवाज शरीफ साहब के पास वक्त है कि वो अपने आप को एक प्रॉपर फोरम पे पेश करें। जो बात उन्होंने कौमी असम्बली में फरमाई थी कि मैं और मेरा खानदान एहतसाब के लिए हाजिर है, तो अपनी बात के पास रखें, और जो एक बात इमरान खान साहब अक्सर अब करते हैं और मैं भी करता हूँ, हमारे रेप्स करते हैं, वो ये है कि अगर चोरी नहीं की तो तलाशी देने में क्या हर्ज है, और या तलाशी दें या आप इस्तीफा दें। तो मैं समझता हूँ ये हम पाकिस्तान कौम की जंग लड़ रहे हैं, 70 साल से जो लूट के सूट हुई है, जिसमें मेरे और आप जैसे, बसरा साहब जैसे, और हम सब जो मिडिल क्लास के लोग हैं, हम जैसे लोगों के बच्चे पिसे हैं, देखें उसके एहतसाब का वक्त आ गया है। और एक चीज मैं और भी बता दूं, एक मुझे एक मिनट दे दीजिएगा, ये कौम अल्लाह ताला ने अल्लाह रसूल के नाम पे बनाई है, मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह जैसा लीडर इसको मिला, इस्लामी दुनिया की वाहिद एटमी ताल्लुक है, इस कौम ने उठना है, इस कौम ने उठना है, इंशाल्लाह फैसला हमने करना है कि क्या हम अपने हाथ से इसको उठाएं या एक काम अपने बच्चों के पास छोड़ जाएं, बच्चों के लिए छोड़ेंगे तो उनको ज्यादा कुर्बानी देनी पड़ेगी। सही, चलें अल्लाह जानता है कि ये जो कौम ने उठना है, ये पीपल्स पार्टी के हाथों उठना है या पीटीआई की वजह से उठना है, बहरहाल ये तो फक्त बताएगा। मैं तमाम मेहमानों का शुक्रिया, तबगुल साहब आपका शुक्रिया, बसा साहब आपका भी, अली मोहम्मद खान साहब आपका, जफर अली शाह साहब हमारे साथ मौजूद थे, तमाम मेहमानों का शुक्रिया। पीटीआई ने, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बहरहाल एक बड़ी रैली निकाली है, अब उसका पॉलिटिकल सिग्निफिकेंस उसकी क्या होगी आने वाले दिनों में पता चलेगा, अगर ये कंटिन्यू करता है और ये फिर डिलीवर भी करने में कामयाब होते हैं, जैसा बिलावल साहब कह रहे हैं कि वो कारकर्दगी दिखाएंगे नई टीम के साथ, और जो गलतियां कोताहियां रही हैं उसका इजाला करने की कोशिश की जाएगी, तो कारकर्दगी क्या आने वाले दिनों में होती है ये देखना पड़ेगा। ये आज का प्रोग्राम था, अपना फीडबैक दीजिएगा, मुझे इस प्रोग्राम से ज़्यादा दीजिएगा।